बारिश के टाइम में ज़्यादातर बाइकों के अंदर ब्रेक की नॉइज़ स्टार्ट हो जाती है, जिसमें हम मैकेनिक भाई क्या करते हैं कि ब्रेक शू चेंज कर देते हैं या ब्रेक ड्रम को साफ़ करके लगा देते हैं, मगर कुछ दिनों बाद वापस ब्रेक में आवाज़ आना या ये प्रॉब्लम वापस स्टार्ट हो जाती है। ये रेगुलर नहीं जा पाती है, मतलब बारिश के टाइम में, ये नॉर्मल टाइम में कभी भी रेगुलर नहीं जा पाती है। इसके लिए हमें एक चीज़ और करनी चाहिए, इधर लेके आना सामने। देखो दोस्तों, हम लोग ब्रेक शू चेंज कर देते हैं, ये ब्रेक ड्रम को साफ़ कर देते हैं। एक काम और हम लोग को करना चाहिए, ये है ब्रेक कैम, ठीक है दोस्तों, ब्रेक प्लेट में लगी है, इसको हम निकाल लेंगे। और ये देखो, ये कितनी जाम हो रखी है इसमें, और इसमें ग्रीसिंग नहीं करी हुई है ब्रेक कैम के अंदर। हमको करना क्या है, इसको अच्छी तरह साफ़ करके इसके अंदर ब्रेक कैम में हमको ग्रीस कर देना है, अंदर भी अच्छी तरह साफ़ करके अंदर भी ग्रीसिंग कर देनी चाहिए, ठीक है। अगर हम दोनों में ग्रीसिंग कर देंगे तो हमारी ब्रेक के अंदर आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। जैसे ब्रेक लगाते ही काफ़ी अजीब सी चूं की आवाज़ आती है, तो वो आवाज़ इसके अंदर ख़त्म हो जाएगी। इसको हमें ऑल्टरनेट सर्विस पे ग्रीसिंग करते रहना चाहिए दोस्तों, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। धन्यवाद।